और बड़ी खबर का रुख कर लेते हैं। नशीली शराब केस से जुड़ी ये बड़ी अपडेट है। आरोपियों को पुलिस रिमांड पर भेजा गया। आरोपियों को बड़ी अपडेट आपको दे रहे हैं इस खबर पर। लखनऊ जेल से अब उन्हें ले जाया जा रहा है। ये तस्वीर भी आप देख सकते हैं। और इस पूरे मामले पर लगातार आपको बता दें, प्रशासन सख्त रुख अपनाते हुए नजर आ रहा है। आलोक सिंह और अमित सिंह को आप देख सकते हैं कि पुलिस लेकर जा रही है। 14 दिसंबर तक पुलिस रिमांड में अब ये रहेंगे आरोपी। कोडिन केस के आरोपियों से अब पूछताछ जो है वो और तेज हो गई है एसआईटी की।